लीजिए जकरा चौक पर 2 ट्रक आमने सामने टक्कर हो गया है। ये जनता सबको देखिए भीड़ लगा हुआ है, लेकिन कोई भी यहाँ पे प्रशासन नहीं आया है हटाने के लिए। पलटा कहाँ देखिए बैठ भाषण दियो देखिए, कोई भी यहाँ शासन नहीं आया है। महसिया थाना में ये घटना हुआ है। देखिए 2 ट्रक आमने सामने है। अजीब तरह पलटे रहेगा। प्रशासन में आदर्शोध है, फिलहाल हम रिकॉर्डिंग करेंगे। अरे वो अन्य अति चाहिए मीडिया वाला तो तोरो फोटो सही कह रोड से उतार के ना दे ट्रक के यार। वो यहाँ गिट्टी खाली कर जल्दी नहीं ना, काम खराब हो जाता है। धंसा देने से चक्का पूरा।